आज हम बात करेंगे जिनको हियरिंग इशू है या जिनके कान में किसी तरह का इरिटेशन रहता है, कान से जिनको कुछ आवाज़ें आती हैं, टिनिटस का इनको इशू है, जिनको थोड़ा कम सुनाई देता है, तो उनके बारे में बात करेंगे। एक सिंपल टेक्निक जिसको आप डेली दिन में कई बार रिपीट कर सकते हैं। कोई बाउंडेशन नहीं है, आपने खाना खाया है या नहीं खाया है, कोई ऐसा बिग इशू नहीं है कि आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते। कोई हर इंसान, हर एज ग्रुप का इंसान इसको ईजिली कर सकता है। बड़ा सिंपल सा एक्सरसाइज है। देखिए मेरे साथ, दोनों फिंगर्स को ऐसे वी शेप में रखेंगे, कान के दोनों साइड, फ्रंट एंड बैक दोनों साइड, यहाँ पे ये गोल गोल रोटेट। इसको 20 टाइम हम सर्कुलेशन क्लॉकवाइज करेंगे एंड 20 टाइम एंटी क्लॉकवाइज। एंड एक प्राणायाम है, भ्रामरी प्राणायाम, उसको हम करेंगे। दोनों अंगूठे कानों के अंदर डालेंगे, उंगलियां चेहरे के ऊपर प्लेस करेंगे। डीप इनहेल, गहरा लंबा श्वास भरना है। श्वास को छोड़ते हुए नाक से एक आपका बजिंग साउंड, लिटिल बिट, आप जैसे खर्राटे लेते हैं, लिटिल बिट वही है। सेम एक्सेल करते हुए आपको बाहर की कान ऐसे बंद करने हैं कि आपको बाहर से कोई आवाज़ आपको डिस्टर्ब ना करे, ठीक है। इसको भी 3 to 5 टाइम आप कर सकते हैं। देखिए एक बार, धीरे से हाथों को हटा लेंगे, धीरे से अपनी आंखें खोलेंगे। देखिए इसको करने से आपको इंस्टेंट रिलैक्स मिलता है। मैक्सिमम 7 डेज में आपको जो भी ईयर से रिलेटेड इशू है, धीरे धीरे उनमें रिलैक्स मिलना शुरू होगा। आप करिए।